हाय दोस्तों, मैं फिर आ गई हूँ। एक बहुत ही सेहतमंद चटनी बनाने जा रही हूँ। यह है आंवला। आंवला को हमने काट के ये बीज इसका निकाल दिए हैं। और ये हरी मिर्ची लिए हैं, धनिया है, थोड़ा सा अदरक, लहसुन पेस्ट। और ये हम चटनी बनाएंगे जो ठंडा में बहुत ही सर्दी खांसी जुकाम के लिए लाभदायक होता है। देखिए, मैं इसको मिक्सर में डालूँगी ये सबको और एक अच्छे से पीस के चटनी बना लूँगी। देखिए दोस्तों, ये चटनी बनके तैयार हो गई है। हम आपको दिखा दे रहे हैं और ये बहुत ही अच्छी और सेहत के लिए बहुत अच्छा है। आंवला तो ठंडा के दिनों में बहुत अच्छे से मिल जाते हैं और आप डेली 1 चम्मच इसको खाइए। सर्दी खांसी से दूर रहिए और ये आपके सेहत के लिए